क्या सर, पहचान नहीं रहे हो क्या? पहचान नहीं रहे हो क्या? पहचान नहीं रहे हो क्या? नहीं। बे गेंडू, जब तुझे कोई पहचानता ही नहीं है तो फालतू की हवाबाजी करता ही क्यों है? ये सब करके तो लोगों की गालियां ही खाता। उससे अच्छा इंस्टाग्राम पर मुजरा कर, कम से कम 4 पैसे तो मिलेंगे। और इससे बड़ा चूमतिया तो इसका कैमरामैन है। ये काला शीशा उतारना पड़ेगा, चालान होगा आप लोग का। साफ साफ नजर आ रहा है कि कपड़े को छोड़ के गाड़ी में और कुछ भी काला नहीं है। बड़ा आया ट्रैफिक हवलदार बनने भोसड़ी का बंद। और गांडू, तू खुद को किंग ऑफ उज्जैन बताना बंद कर। उज्जैन का किंग एक ही है और वो सबको मालूम है। तू अपने आप को गेंडू बुला, सूट करेगा तुझ पे।